العلم هو النور الهادي والمفتاح لكل الخير، من يرد الله به خيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد كلما ذكره الذاكرون وكلما غفل عن ذكره الغافلون. يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. عزیز طلباء اکرام، مفسدات نماز کا بیان چل رہا ہے. اس سے پہلے تک کل 6 مفسدات کو آپ کے سامنے بیان کر دیا. ابھی نماز کو توڑنے والی چیزوں میں سے 7ویں نمبر پر جو بیان کرنے جا رہے ہیں وہ ہے دوران نماز تلاوت و اذکار میں کوئی ایسی غلطی کرنا. یہ ایسی غلطی ہے کہ اگر اس کے معانی اور مطالب کو دیکھا جائے تو بہت زیادہ معنی بگڑ جاتے ہیں، بلکہ معنی ہی الٹ جاتے ہیں. تو ایسے تلاوت یا ایسے اذکار کرنے سے جس میں خطا ہو جائے نماز ٹوٹ جاتی ہے. نماز کے دوران تلاوت و اذکار میں کوئی ایسی غلطی کی جس سے معنی بگڑ کر الٹ ہو جاتا ہے، اس سے بھی نماز ٹوٹ جاتی ہے. قرات میں غلطی کی مثال، اب قرات میں غلطی کی مثال بیان کر رہے ہیں. واللہ یعلم بما تصنعون کی جگہ واللہ لا یعلم بما تصنعون پڑھ دیا. نماز پڑھنے والے نے پڑھنا تھا واللہ یعلم بما تصنعون، لیکن غلطی سے پڑھا واللہ لا یعلم بما تصنعون. واللہ یعلم بما تصنعون کا معنی تھا کہ جو کچھ تم کرتے ہو اللہ جانتا ہے، جانتے ہیں. لیکن اگر کسی نے ایسا پڑھا واللہ لا یعلم بما تصنعون تو معنی بدل جائیں گے، اور اس کا مطلب یہ ہوگا کہ جو کچھ تم کرتے ہو اللہ جانتا نہیں ہے، یا اللہ تعالیٰ کے عالم الغیب ہونے کا انکار ہو رہا ہے. ان الابرار لفی نعیم کی جگہ ان الابرار لفی جہیم پڑھ دیا، نعیم کی جگہ جہیم پڑھ دیا. معنی پورے بدل گئے، مطلب پورا بدل گیا، بلکہ معنی میں بگاڑ آ گیا. ان الابرار لفی نعیم کا مطلب ہے یقیناً نیک لوگ جنت میں ہو گئے. اور کسی نے پڑھا ان الابرار لفی جہیم، جہیم کے معنی جہنم ہے، جہنم ہے، تو اس کا مطلب ہوگا کہ نیک لوگ جہنم میں ہو گئے. معنی پورے بدل گئے بلکہ بگڑ گئے، کہ نیک لوگوں کا ٹھکانہ تو جنت ہے اور پڑھنے والا پڑھ رہا ہے کہ نیک لوگوں کا ٹھکانہ جہنم ہے. ایسی صورت میں نماز ٹوٹ جاتی ہے. قل یا ایھا الکافرون لا اعبد ما تعبدون کی جگہ پڑھا قل یا ایھا الکافرون اعبد ما تعبدون، معنی بگڑ گئے، معنی خراب ہو گئے، نماز ٹوٹ جائیں گی. لا اعبد ما تعبدون کا مطلب ہے کہ جس کی تم عبادت کرتے ہو میں اس کی عبادت نہیں کرتا ہوں. اور اگر اس نے پڑھا اعبد ما تعبدون، اس کا مطلب ہوگا کہ جس کی تم عبادت کرتے ہو میں اس کی عبادت کرتا ہوں، معنی پورا بدل گیا. ان الفجار لفی جہیم کی جگہ ان الفجار لفی نعیم پڑھ دیا تو بھی نماز جاتی رہیں گی، اس لیے کہ فاجر لوگ، گنہگار لوگ جہنم میں ہوں گے. اس کی جگہ پڑھ لیا گنہگار لوگ جنت میں ہوں گے، تو معنی بدل گئے، نماز ختم ہو جائے گی. اذکار میں غلطی کی مثال، اللہ اکبر کے الف کو مد کے ساتھ پڑھا. اللہ اکبر پہلی صورت میں معنی یہ ہے کہ اللہ سب سے بڑا ہے، اور اگر اس نے اس کو مد کے ساتھ پڑھا تو دوسری صورت میں معنی یہ ہے کیا اللہ سب سے بڑا ہے، اللہ اکبر کی جگہ پڑھ رہا ہے وہ اللہ اکبر. اللہ اکبر کا مطلب ہے اللہ سب سے بڑا ہے، اور اللہ اکبر کا مطلب ہے کیا اللہ سب سے بڑا ہے. تو جب اللہ اکبر کی جگہ اللہ اکبر پڑھ دیا اس صورت میں معنی ہی میں خرابی لازم آتی ہے. مفسدات نماز میں 8ویں نمبر پر جو ہے وہ ہے نیند کی حالت میں مکمل ایک رکن ادا کر لیا. نماز پڑھنے والے نے نیند کی حالت میں ایک رکن مکمل ادا کیا،
और नमाजी की नींद की हालत ही में वो रुकन मुकम्मल किया तो नमाज टूट जाएगी और बेदार होने के बाद उसे दोबारा नहीं लौटाया। मसलन कादा में बैठते ही सो गया, कादा में बैठा और बैठते ही सो गया और इसी हालत में आखिर में सलाम फेर दिया तो कादे में बैठकर सो गया, मुकम्मल एक रुक उसने नींद की हालत में गुजारा। अब उसको चाहिए था कि नींद खुलते ही वो उस रुकन को लौटाता, लेकिन उसी ने उसी हालत में सलाम फेर दिया तो नमाज टूट जाएगी, नमाज लौटाना ज़रूरी है। नंबर 9, नमाज के दौरान इतनी आवाज़ से हंस पड़ा कि उसकी आवाज़ खुद को सुनाई दे। इससे पहले आपको बताया था कि हंसी की 3 किस्में हैं। इसमें एक कहा है, एक जहग है और एक तबस्सुम है। कहा इस तरह हंसना कि उसकी आवाज़ खुद को भी सुनाई दे और दूसरों को भी सुनाई दे। तो नमाज के दौरान अगर कहा लगा कर हंसे कि दूसरे भी उसकी आवाज़ सुन सके तो ऐसी हालत में नमाज भी टूटेंगी और वज़ू भी टूटेगा। अगर जहक किया यानी इतनी आवाज़ से हंसा कि सिर्फ खुद को आवाज़ सुनाई दी और किसी को आवाज़ सुनाई नहीं दी तो ऐसी हालत में वज़ू तो नहीं टूटेगा लेकिन नमाज टूट जाएगी। और तबस्सुम सिर्फ मुस्कुराया, दांतों दांत निकाल कर नहीं हंसा, ऐसी सूरत में न वज़ू टूटेगा और ना नमाज टूटेगी। तो नमाज के दौरान इतनी आवाज़ से हंस पड़ा कि उसकी आवाज़ खुद को सुनाई दी। नंबर 10, मुक्तदी ने अगर कोई मुकम्मल रुकन इमाम से पहले अदा कर लिया, इमाम के रुकू में जाने से पहले ही रुकू में चला गया और इमाम के रुकू में जाने से पहले ही रुकू से उठ गया, तो इमाम से पहले मुकम्मल रुकन अदा कर लिया कि वो इस रुकन में एक लम्हा के लिए भी इमाम के साथ शरीक न हुआ तो मुक्तदी की नमाज टूट जाएगी। इसलिए कि जब जमात के साथ नमाज पढ़ता है तो मुक्तदी इमाम के ताबे होता है, इमाम के बगैर इमाम से पहले उसने एक रुकन अदा कर लिया तो इसकी नमाज टूट जाएगी। आगे बयान फरमाते हैं कि वो कौन सी मजबूरियां हैं कि जिन मजबूरियों के पेश नज़र आदमी नमाज को तोड़ सकता है, वो मजबूरियाँ जिनमें नमाज तोड़ना जायज़ है। नमाज के दौरान अगर एक दिरहम यानी करीबन 3.5 माशा 3 ग्राम 402 मिलीग्राम चांदी की मालियत के बकदर किसी चीज़ के ज़ाय हो जाने का खदशा हो तो नमाज तोड़ना जायज़ है। 3 ग्राम 402 मिलीग्राम की कीमत के मकदार के बकदर अगर किसी के माल के ज़ाय होने का अंदेशा हो तो उसको बचाने के लिए वो नमाज तोड़ सकता है, उसके लिए नमाज तोड़ना जायज़ है। इसलिए कि उसका इतना माल जाएगा तो बड़ा नुकसान हो जाएगा, इसलिए वो नमाज तोड़कर पहले अपने माल की हिफाजत करे। नमाज के दौरान कोई ख़ास गुमशुदा चीज़ मसलन घड़ी या चश्मा वगैरह याद आने से नमाज तोड़ना जायज़ है। नमाज तोड़ना ज़रूरी नहीं है लेकिन अगर वो चाहे तो तोड़ सकता है, नमाज तोड़ने पर कोई गुनाह नहीं होगा। घड़ी या चश्मा वगैरह मिल नहीं रहा था, नमाज पढ़ना शुरू किया, उसके बाद उसको याद आया कि मैंने फला जगह चश्मा रखा था और उसको फौरन हासिल करने के लिए वो नमाज़ तोड़ता है तो नमाज तोड़ना जायज़ है, ज़रूरी नहीं है। किसी शख्स की जान बचाने के लिए नमाज तोड़ना जायज़ है। नमाज पढ़ रहा था और कोई शख्स नज़र आता है, पता चलता है कि एक मुसीबत में है, अगर वो नमाज तोड़कर उसके पास नहीं जाता है तो उसकी जान के जाने का ख़तरा है तो नमाज तोड़कर उसकी जान बचाए। अगर कोई बेहोश होकर गिर जाए तो उसको उठाने के लिए नमाज तोड़ सकते हैं। कोई शख्स बेहोश होकर गिर गया और उसको कोई उठाने वाला नहीं है तो ये शख्स नमाज तोड़कर उसको उठा सकता है। अगर नमाज में अचानक कोई जहरीला कीड़ा नज़र आ जाए, नमाज पढ़ रहा था कोई सांप बिच्छू या कोई जहरीला कीड़ा कोई चीज़ नज़र आ जाए और नमाजी की तरफ बढ़े और अगर नमाज तोड़े बगैर अमले कसीर के बगैर उसको मार सकते हैं तो ठीक, वरना उसको मारने के लिए नमाज तोड़ सकते हैं। कोई जहरीली चीज़ हो और वो नमाजी की तरफ बढ़ वो चीज़ बढ़ रही है और खदशा है कि ये नमाजी को नुकसान पहुँचा सकती है तो अगर बग़ैर अमले कसीर को उसको मार सकता है तो मार ले, लेकिन अगर अमले कसीर से ही मारना पड़े तो उसके लिए नमाज तोड़ना जायज़ है, नमाज तोड़कर उसको मारे। अलबत्ता अमले कसीर की सूरत में नमाज टूट जाएगी। अगर नमाज के दौरान भीड़
भीड़ ये शहद की तरह, शहद की मक्खी की तरह की चीज़ है, शहद की मक्खी के तकलीफ़ देने का खौफ हो और बग़ैर अमल कसीर के मार सके तो मार दे, उससे नमाज नहीं टूटेगी, वरना नमाज तोड़ कर मार दे। शहद की मक्खी वगैरह के काटने का खदशा हो और उसको बग़ैर अमल कसीर के मार सकता हो तो मार दे, और अगर अमल कसीर करना पड़े तो नमाज तोड़े। नमाज के दौरान अगर कोई साथ वाले कमरे से आवाज़ दे या दरवाज़े पर दस्तक दे किसी ऐसी शदीद ज़रूरत के लिए इसके नुकसान की तलाफ़ी ना हो सके तो नमाज तोड़ना जायज़ है। नमाज के दौरान किसी ने आवाज़ दी और ऐसी शदीद ज़रूरत थी कि अगर वो नमाज तोड़ कर उसकी ज़रूरत को पूरी न करता तो शायद उसकी तलाफ़ी मुमकिन नहीं थी, वो बड़े नुकसान में पहुँच सकता है, तो ऐसी सूरत में नमाज़ तोड़ कर उसकी मदद करें। महज दस्तक सुनकर तोड़ना, नमाज तोड़ना जायज़ नहीं है। अगर फ़र्ज़ नमाज में हो तो वालिदैन की बुलाने पर नमाज ना तोड़े। अगर नमाज पढ़ रहा हो, फ़र्ज़ नमाज है, तो वालिदैन की बुलाने पर नमाज ना तोड़े। लेकिन अगर नफल नमाज पढ़ रहा है और वालिदैन की आवाज़ आए तो नमाज़ तोड़ कर वालिदैन की खिदमत में जाए, इल्ला ये कि वो किसी नागहानी आफत में मुबतला होकर उसको मदद के लिए पुकारे, यानी ऐसी मुसीबत में आ जाए वालिदैन के बहुत बड़ी मुसीबत है और उसके लिए उसकी ज़रूरत है तो फौरन नमाज तोड़ सकता है। नागहानी आफत में तो वालिदैन ही क्या, कोई भी बुलावे नमाज तोड़ कर उनके लिए हाजिर होना चाहिए। जैसा कि अभी ऊपर बताया, ये सूरत वालिदैन के साथ ख़ास नहीं बल्कि किसी की भी जान बचाने के लिए नमाज तोड़ना ज़रूरी है। और अगर नफल नमाज में हो और वालिदैन को उसका इल्म हो तो न तोड़े, और अगर इल्म न हो तो नमाज तोड़ कर जवाब दे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। السلام عليكم، لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.